मेघालय की ईस्ट जेंटिया हिल्स पुलिस ने एक पलटे हुए टैंकर ट्रक के अंदर से प्रतिबंधित फेंसिडिल कॉफ सिरप 4135 बोतलें बरामद कीं। ट्रक, जिसका पंजीकरण NL01AH2246 है, 17 नवंबर को राष्ट्रीय राजमार्ग 6 के किनारे उमतेरा गांव में सड़क से उतरकर खाई में गिर गया। हालांकि पुलिस ने भारत पेट्रोलियम परिवहन कार्यालय से पूछताछ के बाद 20 नवंबर को प्रतिबंधित दवा बरामद की थी।